हेलो दोस्त, आरआरबी एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट का शुभकामनाएं। बहुत दिन बचा नहीं है। आज है 8/8/2022 और ये ख़त्म हो चुका है। लगभग 12/8/22 का आपका टेस्ट है। फुल इंस्ट्रक्शन जो पहले जारी होना चाहिए था वो अब जारी हुआ है। हाफ मिस्टेक क्या है, फुल मिस्टेक क्या है। पहले 10 मिनट की में 15 गलती थी, ये बढ़ा के 20 गलती तक भी माना जाएगा कि 20 गलती भी आपकी माफ़ होगी। कैसे? जब आप वर्ड 400 टाइप करेंगे, 300 टाइप करेंगे तब 15 गलती माफ़ होगा। 400 वर्ड टाइप करेंगे तो 20 गलती माफ़ हो जाएगा, यानी 5% टाइपिंग। एडमिट कार्ड का लिंक भी आपका आ गया है। इसको देखने के लिए कहाँ चलेंगे? वेबसाइट पे ही चलना पड़ेगा। तो चलिए, वेबसाइट कोई भी देख लीजिए जिसपे पहले वाला लिंक है उसी से आया है, इससे आप ओपन कर लीजिए। कोई भी वेबसाइट पे जाके यहाँ पे ओपन करेंगे तो आपका लिंक खुल जाएगा जहाँ से रजिस्ट्रेशन नंबर और डिटेल डालेंगे। डिटेल डालते ही आपका ई कॉल लेटर में ही साथ में या उसके साइड में आपको स्पेशल इंस्ट्रक्शन भी मिल जाएगा। स्पेशल इंस्ट्रक्शन का सार कुछ इस प्रकार है, जिसमें आपके बोला गया है कि आपको बायोमेट्रिक बेस पे आधार वेरिफिकेशन होगा, तो आधार कार्ड तो ले ही जाना है। साथ में एक और सपोर्टिंग कोई डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन लाए कि आधार कार्ड से अगर मैच ना हो तो दूसरा चीज़ें आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में काम आ जाए। लेकिन बायोमेट्रिक तो आपको वेरिफिकेशन LTI होनी चाहिए, जैसा कि लिखा है। हालांकि LTI तो अब कंपलसरी नहीं है। पहले क्या होता था, फॉर्म में लेफ्ट थंब इम्प्रेशन की बात होती थी, अब तो 5 अंगुलियां हो सकती है आपकी लिया जाए। शिफ्ट एग्ज़ाम का डिटेल कुछ इस प्रकार है। 10 बजे से शुरू होगा, 12:30 से शुरू होगा, 3 बजे से शुरू होगा, 5:30 से शुरू होगा। लोग कह रहे थे कि यहाँ 10 मिनट का टाइम नहीं है एग्ज़ाम का, तो 10:10 में ख़त्म हो जाएगा। ये ध्यान दीजिए, 12:30 तक इतना वेट इसलिए कर रहा है कि जितनी कैंडिडेट है उतना ही कैंडिडेट को तो एग्ज़ाम लेना है, तो पूरे दिन ब्रेक करके लेते रहेंगे। उसके बाद आपकी आगे की बात है वर्ड में, तो ये सारा चीज़ें डिटेल दिया हुआ है। PWD के लिए मेडिकल सर्टिफिकेट जो अप्लाई किए हैं उनको एग्ज़ाम से छूट मिलेगा। उसके बाद स्पेशल इंस्ट्रक्शन की बात करेंगे, जो आपकी जो पहले आया था 4 तारीख का इंस्ट्रक्शन या उससे पहले, उस समय ये इंस्ट्रक्शन आना चाहिए था जैसा अभी आया, लेकिन देर आए दुरुस्त आए, सही आया है। तो इसमें आपको सबसे पहले तो 10 मिनट में पहला टारगेट है, इंग्लिश में टाइप कर रहे हैं तो 300 वर्ड बिना 15 गलती से कम करते हुए, 2500 वर्ड हिंदी में, यानी 2500 स्टॉक है, वर्ड लिखा है यहाँ पे, ध्यान दीजिएगा 2500 वर्ड्स। हाँ ठीक है, 2500 वर्ड है और यहाँ पे 25 है, यानी 10 मिनट को इन्होंने डिवाइड कर दिया है। 300 वर्ड और 30 मिनट, 30 वर्ड पर मिनट ये करना है। तो कुछ लोगों से सवाल होगा कि 15 से ज़्यादा गलती तो क्या करें? तो 15 से गलती रिमेडी करने का एक ही कारण है, आप 400 वर्ड टाइप करिए। 400 वर्ड टाइप कीजिएगा तो आपको 20 गलती, यानी 400 का 5% 20 गलती माना जाएगा। 20 गलती तक आपको फ्री में अलाउ किया जाएगा। इससे भी ज़्यादा होगा तो आपको 400 में आपने टाइप किया है, जो आपने 10 वर्ड पर मिनट ज़्यादा टाइप किया है, ये 10 वर्ड क्या है, किस में आपको काम आ जाएगा? तो नेगेटिव जो घटेगा उसमें काम आ जाएगा। तो ये ध्यान रखिएगा कि जितना ज़्यादा टाइपिंग उतना अच्छा बेनिफिट। यानी सिंपल सी बात कर दे कि आपने 300 वर्ड टाइप किया तो आपकी एरर 15 होनी चाहिए। आपने 350 वर्ड टाइप किया तो आपकी गलतियाँ कितनी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए? 350 वर्ड टाइप कर दिया तो आपकी गलतियां कितने होने चाहिए? 15, 16, 18 के बीच में होनी चाहिए, तो आपको कोई पेनल्टी नहीं लगेगा। इसको यानी 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 55 से 25 होता है यहाँ पे, और 5 ये 15, 2 17, यानी 17.5 गलती। उसके बाद अगर आपने 375, 350 यहाँ कर दें तो आप यहाँ पे 350 को तो मैंने ले ही लिया था, 300 का ले लीजिए, 75 में लीजिएगा तो 20 से थोड़ा कम गलती, और 400 वर्ड कर दिए तो 20 गलती। ऐसे ऐसे आपको मिस्टेक बढ़ते जाएगा। आपने 450 कर दिया तो आपकी मिस्टेक की संख्या और बढ़ जाएगी। 22.5 गलती भी करेंगे तभी आपको माफ़ हो जाएगा। और ये चीज़ें हाइडन है, इसको थोड़ा ध्यान से देख लीजिएगा। उसके बाद हाफ मिस्टेक, फुल मिस्टेक के लिए इन्होंने कैलकुलेशन दिया है। 10 फाइनल काउंट है, यानी इस कैंडिडेट ने 400 वर्ड टाइप किया, 10 फाइनल है, यानी 10 फाइनल कहने का मतलब कहे तो एक कैंडिडेट ने 20 का 5% यानी 20 और प्लस में 10, यानी कैंडिडेट ने 30 मिस्टेक किया तब भी उसके 30 वर्ड पर मिनट है। क्यों? इसलिए कि उसने 400 वर्ड टाइप किया, समय वही 10 मिनट था, लेकिन 300 के बदले उसने
400 कर दिया, यानी एक पैराग्राफ को रिपीट कर दिया। उसके बाद फुल मिस्टेक के बाद है, यहाँ पे आप देखेंगे फुल मिस्टेक के बारे में ये सारा दिया हुआ है, जो पहले ही डिस्कस हो रखा है। अब ज़्यादा इस पर ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन एक बार आप रीडिंग जरूर कर लेंगे। हाफ मिस्टेक के बारे में है, पंक्चुएशन एरर, स्पेसिंग एरर, पैराग्राफ एरर, रॉन्ग कैपिटलाइजेशन, ट्रांसपोर्टिंग एरर, उसके बाद फॉल्टी ऑपरेटर, ये वगैरह वगैरह के लिए आपको सारा हाफ मिस्टेक यानी आधी मानी जाएगी, आधी गलती आपने किया है। अब कुछ लोगों का सवाल ये था कि पैराग्राफ कैसा रहेगा या पैसेज कैसा रहेगा या जो डेमो लिखा हुआ रहेगा जिसको टाइप करना है वो कैसा रहेगा। तो ध्यान दीजिएगा, वो अनसीन रहता है। अनसीन मतलब आपने पहले नहीं देखा है, ऐसा रहेगा। तो उसके हिसाब से आप तैयारी करेंगे और आपकी शुभकामनाएं, हमारी शुभकामनाएं आपके लिए और आपकी शुभकामनाएं रेलवे के लिए कि रेलवे एम्प्लॉई आप बने। इसके लिए आप ध्यान से दीजिए टाइपिंग टेस्ट, और टाइपिंग टेस्ट का हिस्ट्री बहुत अच्छा नहीं रहता है, आपको अच्छा बनाना है और अच्छा बनाएंगे तो हो सकता है अगली बार आपकी हिस्ट्री की बात हम करते हुए मिलेंगे कि पहले तो लोग इतने पास होते थे, अब इतने पास हो गए। क्वांटिटी में नहीं बात कर रहा हूँ, उसका वीडियो ऑलरेडी बना रखा हूँ। थैंक यू, धन्यवाद।